दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि जब भी हम भूखे होते हैं तो हमारे पेट से आवाज क्यों आती है? बहुत से लोग कहते हैं कि ये आवाज सिर्फ खाली पेट से ही आती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आवाज भरे हुए पेट से भी आती है। दरअसल ये आवाज हमारे पेट के साथ साथ हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन से आती है और ये एक्शन हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन की मस्कुलर एक्टिविटी की वजह से होता है। जब हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल वॉल्व्स एक्टिव होते हैं तो हमारा फूड, गैस और फ्लूइड्स को हमारे पेट में और स्मॉल इंटेस्टाइन में मिक्स करने के लिए स्क्वीज होता है और इसी वजह से ये आवाज पैदा होती है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।